ये हमारा मैनुअल बेलर मशीन है। फ्रंट में हमने डोर प्रोवाइड किया है। डोर के अंदर 3 स्लॉट्स है, जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ पे ऐसे स्टॉपर्स भी प्रोवाइड किए हुए हैं। इसके साइड में भी स्लॉट प्रोवाइड किए हैं फॉर बेटर बेल टाइम स्ट्रेंथ। As it can be seen, the lever is spring operated. बेलर की पीछे की साइड पे 2 पहिए दिए हुए हैं, जिसकी मदद से ये बेलर को आसानी से खींच के कहीं पे लेके जा सकते हैं। यहाँ पे 3 स्टॉपर दी हुई है। पीछे भी एक डोर प्रोवाइड किया है, जिसकी मदद से एक बार जब भी बेल बन जाए, ये डोर ओपन करके बेल को पीछे से धक्का मार सकते हैं। ये पकड़ के यू कैन पुश द बेल फ्रॉम हियर एंड फ्रॉम द फ्रंट साइड डोर ओपन करके बेल आप ले सकते हो। ये हमारे एसोसिएट जो पहिए दिए हुए हैं, बहुत आसानी से उसे खींच के कहीं भी लेके जा सकते हैं। घुमा भी सकते हैं एंड इट कैन बी ब्रॉट अगेन वेरी इजीली।